की जेली है? मेरे पास तो ये है। अबे ओ बुड्ढे, ये कोई जेली नहीं है, गरीब, तेरी औकात भी नहीं है जेली खाने की, चल भाग जा यहाँ से गरीब। जेली तो सिर्फ मेरे जैसे बड़े लोग खा सकते हैं, जेली गरीब, भाग जा यहाँ से तू। अरे दोस्तों, आज उस लड़की ने बिल्कुल भी ठीक नहीं किया है, लेकिन क्या करूँ दोस्तों, मैं बहुत गरीब हूँ, इसलिए मुझे सबके ताने सुनने पड़ते हैं। लेकिन आज मैं कुछ भी करके सबको दिखा दूंगी कि ये बुड्ढी भी क्या कर सकती है। मेरे पास पैसे नहीं है तो क्या हुआ, मैं अपने हाथों से ही कुछ बना लूंगी। लेकिन दोस्तों, मैं कितनी बुड्ढी हो गई हूँ यार, लेकिन फिर भी कितनी मेहनत करती हूँ, लेकिन फिर भी मुझे कोई लाइक सब्सक्राइब नहीं करता। आज देखती हूँ कितने अच्छे बच्चे मुझे लाइक सब्सक्राइब करेंगे। ये देखो दोस्तों, मैंने कितनी अच्छी जेली बनाई है यार, अब तो मुझे लाइक सब्सक्राइब कर दो दोस्तों, लाइक सब्सक्राइब जरूर करो।